अगर आपको भी सर्दियों में खांसी की दिक्कत है तो यहाँ बताए गए 4 टिप्स को अपनाकर आप अपनी खांसी को दूर कर सकते हैं। सबसे पहला कि आप सुबह उठकर गर्म पानी में नमक मिलाकर उसका सेवन कर सकते हैं। दूसरा टिप कि आप अदरक के छोटे छोटे टुकड़े कर कर उसे आप शहद में डुबोएं, उसके बाद आप उस अदरक का सेवन कर सकते हैं। तीसरा कि आप जो चाय पीते हैं उसमें चाय पत्ती चीनी के साथ अदरक के साथ काली मिर्च को भी डालकर उस चाय का सेवन कर सकते हैं। चौथा कि आप गर्म पानी में शहद को मिला करके भी उस पानी का सेवन कर सकते हैं। इन 4 टिप्स को अपनाकर आपकी खांसी इस सर्दी में जल्द से जल्द दूर हो जाएगी।